भैया देखो, प्रेमी क्रोध में डांट दे, प्रेमी क्रोध में कुछ हरकत करे, ये भी ठीक लगता है, पर प्रेमी क्रोध में शांत हो जाए, समझ जाना कि क्रोध की स्थिति बहुत बहुत ऊंची जा चुकी है, तभी कुछ बोल नहीं रहा। मैं एक बात कहता हूं कि आपने कुछ किया और उस करने के पीछे आपको टोका जा रहा है, तो इसका मतलब है कि आपने गलती की है। लेकिन आपकी गलती के पीछे मौन अगर सामने वाला हो जाए तो समझो आपने अपराध किया।